हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चों की जुकाम और खांसी के बारे में। एक साल से पहले कैसा रहता है कि बच्चों को जुकाम खांसी में हम लोग अवॉइड करते हैं मेडिसिन देना। इवन तो बड़े लोग भी ना जुकाम खांसी में थोड़ा सा अवॉइड करते हैं मेडिसिन लेना, उससे और ज्यादा कई बार कई लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है। सो एक साल से छोटे बच्चों के लिए बहुत ज्यादा ध्यान रखने वाली बात होती है, क्योंकि बहुत लिमिटेड चीजें आप उनको दे सकते हैं, बहुत गर्म चीजें आप उनको नहीं दे सकते हैं, बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। तो ये वीडियो स्पेशली होने वाली है जुकाम खांसी को लेकर के। इवन तो ये जो मैं रेमेडीज बता रही हूँ ये एक साल से ऊपर के बच्चों के लिए भी यूज की जा सकती हैं। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए मैं सीधे टिप्स बताना शुरू करती हूँ कि आप होम रेमेडीज किस तरीके से यूज कर सकते हैं जिससे आपके बच्चे को आप कोल्ड एंड कफ से आराम दिला सकते हैं। जो सबसे पहली चीज है वो है गार्लिक एंड अजवाइन की पोटली बना के रख लेनी है आपको। अब वो पोटली बनानी कैसे है, आपको जो लहसुन है लहसुन के थोड़े से टुकड़े कर लेने हैं, उसी तरह से अजवाइन और लहसुन को दोनों को मिक्स करके आपको तवे पे दोनों को साथ में रोस्ट कर लेना है। और अच्छे से जब वो थोड़े से रोस्ट हो जाए ना, उसके बाद में ठंडा होने के बाद में आपको एक हैंकी में, कॉटन के कोई हैंकी में आप उसको बांध के ना एक पोटली बना के रख लें और उसको बच्चे के थोड़े से पास में रख दें, जिससे कि जो उसकी महक है ना, खुशबू है लहसुन की और अजवाइन की, वो बच्चे की नोज के थ्रू ब्रीदिंग के साथ में बच्चे के बॉडी के अंदर जाए, जिससे कि उसके शरीर में जो कोल्ड एंड कफ है वो थोड़ा सा निकलने लगे। लेकिन आपको इन चीजों में ये चीज ध्यान रखनी है कि वो जो पोटली है ना, बच्चे उसको खाने की कोशिश ना करें। अगर उसने पूरी पोटली खाने की कोशिश की तो बच्चे के गले में फंस सकती है। तो ये चीज आप ऑब्जर्वेशन में ही करें जब आप बच्चे पे पूरी निगरानी रख सकते हैं। और आप क्या कर सकते हैं ना, इस पोटली को बच्चे के फीट्स पे और बच्चे की थोड़ी सी चेस्ट पे भी रब कर सकते हैं, जिससे कि इसकी जो गर्माहट है वो बच्चे के शरीर में थोड़ी सी जाए। सो आप ये चीज कर सकते हैं। जो सेकंड चीज है वो ये है कि आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा सरसों का तेल गरम करना है, अच्छे से गरम करना है, और उसके अंदर अजवाइन और गार्लिक अगेन इन दोनों को डीप फ्राई करना है अच्छे से सरसों के तेल में। तो क्या होगा ना, जितना भी लहसुन का और अजवाइन का जितना भी एक्सट्रैक्ट है वो सारा सरसों के तेल में आ जाएगा, जो कि मैंने अभी आपको पहले ऊपर वाली चीज में बताया था। लेकिन अगर आप वो चीज नहीं कर सकते, क्योंकि पोटली वाला थोड़ा सा रिस्की हो जाता है कि बच्चा उसको खा ना जाए, तो आप ये चीज भी कर सकते हैं। जब वो अच्छे से जितना भी एक्सट्रैक्ट है लहसुन का और अजवाइन का, जब वो सरसों के तेल में आ जाएगा, अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे अजवाइन और लहसुन, उसके बाद में आपको फ्लेम बंद कर देनी है, सरसों के तेल को थोड़ा ठंडा होने देना है, उसको अच्छे से छान लेना है। और छानने के बाद में जब सरसों का तेल अच्छे से ठंडा हो जाए ना, ध्यान रखना है गर्म ना हो, नहीं तो बच्चे को थोड़ी सी स्किन पे बर्न हो जाएगा स्किन उसका। तो जब अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद में आपको क्या करना है, बच्चे के फीट्स पे, मतलब जो पैरों के तलवे होते हैं वहां पे, चेस्ट पे आप इस तरह से बच्चे की हल्की हल्की मसाज कर सकते हैं, जिससे कि इस तेल में जितनी भी लहसुन के और अजवाइन के जितने भी एक्सट्रैक्ट आए हैं, उस गर्माहट से बच्चे की बॉडी में जितने भी कफ वगैरह जमा हो रखे हैं, सर्दी लगी हुई है जो बच्चे को, वो आराम से निकल जाएगी। तो आप ये चीज भी कर सकते हैं। आप केसर यूज कर सकते हैं। हम सब जानते हैं केसर की तासीर कितनी गर्म होती है। तो आप 5-6 केसर के दाने लें, लीव्स लें केसर की, और उसको थोड़ी देर पानी में भिगो के रख दें। थोड़ा सा पानी लें, ज्यादा पानी ना लें, थोड़े से पानी में केसर को डुबो के रख दें अच्छे से। फिर थोड़ी टाइम बाद क्या होगा ना, कि जो केसर का जितना भी रंग वंग है ना, वो थोड़ा सा आपको पानी में आता हुआ दिखेगा। पानी का जो रंग है ना, वो थोड़ा सा ऑरेंज और पीला सा चेंज हो जाएगा। तो इसका मतलब है ये कि जो केसर का एक्सट्रैक्ट है ना, वो थोड़ा सा पानी में आ गया है। अब जब ये आ जाए तो आप क्या करो, वो पानी थोड़ा सा ही पानी लेना, जिससे कि वो पानी में ज्यादा से ज्यादा एक्सट्रैक्ट आ सके। सो वो पानी को आपको बच्चे के अगेन फीट पे मल देना है, बच्चे की चेस्ट पे रब कर देना है, यहाँ थ्रोट पे रब कर देना है, बच्चे के फोरहेड पे भी आप रब कर सकते हैं। क्योंकि जो केसर है वो खाया जा सकता है, इसलिए आप बच्चे के फेस पे लगाएं। बाकी की चीजें आप फेस पे नहीं लगाएं तो बेटर है। लेकिन आप ध्यान रखें कि आपकी फैमिली में कोई भी एलर्जी हिस्ट्री नहीं होनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपके बच्चे को अगर केसर का उसने इनटेक कर लिया या केसर का पानी उसकी बॉडी में अंदर गया तो बच्चे को कहीं एलर्जी वगैरह ना हो जाए। तो आपकी फैमिली में कोई एलर्जी हिस्ट्री नहीं होनी चाहिए। अगर कोई एलर्जी हिस्ट्री नहीं है तो ये बिल्कुल प्योर नेचुरल है, आप आराम से कर सकते हैं। आप क्या करें, आप बच्चे को लिटा के नहीं रखें, थोड़ा सा बच्चे को बिठा के रखें। अगर आप बच्चे को इस तरह से बिठा के रखेंगे, क्या होता है, कई बार आपने खुद भी ऑब्जर्व किया होगा, अगर आपको जुकाम हुआ है और अगर आप लेटे हुए हो तो क्या होता है ना, जुकाम की वजह से पूरा सर भी ना पूरा जाम होने लगता है, भरने लगता है, एकदम परेशान होने लगते हैं, कफ एकदम जाम हो जाता है, नोज ब्लॉक हो जाती है। सो बच्चे को बहुत अनकंफर्टेबल होता है, बच्चे को बहुत प्रॉब्लम होती है। तो आप बच्चे को थोड़ा सा बिठाएं। और लिटाना भी है ना, तो थोड़ा सा जो बच्चे की सॉफ्ट वाली पिलो होती है, चाहे वो राई वाली पिलो हो, इसके नीचे क्या करें, जब आप ये राई वाली पिलो लगा रहे हैं, इसके नीचे थोड़ा सा एक टॉवल लगा दें, जिससे कि थोड़ा सा इसका जो हाइट है वो हल्का सा ऊपर हो जाए, रादर देन एकदम ही फ्लैट होने की जगह। सो इससे क्या होगा, बच्चे की नोज थोड़ी सी ओपन रहेगी, बच्चे को ब्रीथ करने में आसान होगा, बच्चे को उतना डिस्कम्फर्ट भी नहीं होगा। इसके
साथ साथ आप एक चीज कर सकते हैं, अगर आपका बच्चा 6 महीने से ऊपर है, ये जो सारी चीजें मैंने बताई वो आप कोशिश करें 6 महीने से ऊपर ही करें, क्योंकि 6 महीने से जो पहले के बच्चे हैं उनके लिए ब्रेस्ट मिल्क ही हर चीज की संजीवनी बूटी होती है। और अगर बहुत ज्यादा ही जुकाम है तो आप इनमें से कुछ कुछ चीजें कर सकते हैं, जैसे कि जो मैंने केसर वाला बताया, लेकिन वही फीट पे और हल्का सा चेस्ट पे करना है। लेकिन इनटेक वाली कोई भी चीज आपको 6 महीने से पहले बिल्कुल भी नहीं करनी है, इस चीज का ध्यान रखें आप। ठीक है, तो अब जो मेरी चीज नेक्स्ट बता रही हूँ वो थोड़ा सा इनटेक करने वाला है, इसलिए मैंने आपको ये डिस्क्लेमर दिया। सो जो नेक्स्ट है वो है कैरेट का जूस। गाजर का जो जूस होता है उसमें बहुत सारे अच्छे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बहुत सारे विटामिन होते हैं जो कि इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। अगर इम्यूनिटी बढ़ेगी तो बच्चे के अंदर ये क्षमता बढ़ेगी कि वो कोल्ड एंड कफ से आराम से लड़ पाएगा उसका शरीर, और कोल्ड एंड कफ जल्दी से ही चला जाएगा। तो आप क्या करें, अगर 6 महीने से ऊपर आपका बच्चा है तो आप गाजर का जूस निकालें और उस जूस में थोड़ा सा बराबर ऑलमोस्ट पानी मिला लें, क्योंकि 6 महीने से ऊपर के बच्चे को भी ना जो जूस दिए जाते हैं वो एग्जैक्ट उसी फॉर्म में नहीं दिए जाते, उसको थोड़ा सा पानी मिला के उसको डाइल्यूट किया जाता है और उसके बाद बच्चे को दिए जाते हैं। तो आप क्या करें, गाजर के जूस में थोड़ा सा पानी मिलाएं और पानी मिला के जब उसको डाइल्यूट कर ले फिर आप उसको बच्चे को दें। उससे बहुत जल्दी बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ेगी और बच्चे का जल्दी कोल्ड कफ चला जाएगा और फिर दोबारा वापस नहीं आएगा। इसका ये अच्छी चीज है, तो आप एक ये चीज भी ट्राई कर सकते हो, बिल्कुल नेचुरल है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आपको ध्यान रखना है कि आपके बच्चे को आपको फ्लूइड्स ज्यादा देने हैं, पानी देना है, दूध देना है और जूसेस वगैरह देने हैं। ध्यान रखें जूस ठंडे वाले नहीं होने चाहिए। उसके अलावा आप बच्चे को दाल का पानी दें, ठीक है। इस तरीके के आपको लिक्विड ज्यादा देने हैं। जब बच्चे के शरीर में लिक्विड ज्यादा जाएंगे तो कोल्ड एंड कफ बहुत जल्दी आराम से निकल जाएगा, जमेगा नहीं बच्चे की, ना चेस्ट में जमेगा ना नोज में जमेगा, तो कफ जमेगा नहीं। आपको ये चीज ध्यान रखनी है। अगर पॉसिबल हो ना, अगर बहुत ज्यादा गर्मी हो तो ऐसा नहीं करना, लेकिन अगर थोड़ा सा ठंडा मौसम है, बारिश का मौसम है या फिर थोड़ा सर्दी का मौसम है तो थोड़ी गरम गरम चीजें ही आप बच्चे को दो। थोड़ा सा गरम गुनगुना पानी दिया, या फिर दूध तो ठीक है आप गरम देते ही होंगे नॉर्मल भी, तो थोड़ा सा दूध वगैरह आपने गर्म दे दिया। तो आप इस तरीके की चीजें भी कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज्यादा अगर आपके एरिया में बहुत ज्यादा गर्मी है तो फिर आप गर्म पानी बिल्कुल भी ना दें बच्चे को, और ज्यादा गर्मी से ना फिर घबराहट वगैरह होने लगेगी, तो आप गर्मी में ये चीजें ना करें। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी और आपके बच्चे को जल्दी ही कोल्ड एंड कफ दूर चला जाएगा। सो अगर वीडियो हेल्पफुल है तो आप इस वीडियो को देख लाइक और मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ में प्रेस करें बेल आइकन, जिससे इस तरीके के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।